Good morning, children. Today in our maths class, I have completed page number 47 in the division part, in the term book. Now I am going to start page number 48 for divide and write the quotient and remainder in the three by using three digit numbers 336. Still now we have done in ones and tens. वंस में टेंस में करें 94, 37 को डिवाइड करें, लेकिन आप 100 तक दिए लो नंबर 336 डिवाइडेड बाय 3, 4 टू 424 डिवाइडेड बाय 4, सो इकड़ा 100 నుంచి 100 వరకు ఇచ్చారమ్మా, సో టేబుల్స్ ఇచ్చారు కదా, ఆ టేబుల్స్ నుంచి ఆ డివిజన్ ఎలా చేయాలో చూపిస్తాను, మీరు టర్మ్ బుక్ లో నోట్ డౌన్ చేసుకోండి. ఓకే చిల్డ్రన్, ఫస్ట్ పేజ్ నెంబర్ 48 A1 3 డివైడెడ్ బై 336. సో విచ్ టేబుల్ యు ఆర్ యూజింగ్ చిల్డ్రన్ to divide? A table is just like a division chain ke 3 table. Am I correct? A table is just number 3 table. So, A table divide is like a last part and check it out. Very good. So, table last part is like easy author. 3 1 is a 3. 3 2 is a 6. 3 3 is a 9. 3 4 is a 12. 3 5 is a 15. 3 6 is 18, 3 7 is 21, 3 8 is 24, 3 9 is 27, 3 10 is 30. So children, so ये 3 एक ही साथ एक ही बार लेने को नहीं आता टेबल्स में, कहीं को तो 100 तक है ना, तो पहले दो नंबर्स देख लेना, फर्स्ट ये टू नंबर्स देख लेना. अगर ये टू नंबर्स टेबल में है तो डायरेक्ट ले सकते हैं, अगर वो टू नंबर्स में नहीं है अपन टेबल में तो पहले फर्स्ट नंबर ले लेना. अलवेज ना ये मूड नंबर ओके सर తీసుకోని के मन के टेबल्स लो टेंस वर्क ఉంటది 100స్ వరకు ఉంటది కాబట్టి ఫస్ట్ టూ నంబర్స్ చూసుకోవాలి ఆ టేబుల్ లో వస్తుందా లేదా అన్న నంబర్. ఒకవేళ రాకపోతే ఫస్ట్ నంబరే చూసుకోవాలి, ఫస్ట్ ముందు నంబర్. 3 టేబుల్ లో 3 వస్తదా? 3 టేబుల్ లో 3 ఆతా ఆతానా? 3 1 సార్ 3. How many times you will get in 3 table 3? 1 time. 3 ones are 3. Do minus. 3 minus 3? 0. Ek number ho gaya. Ab next number. Ye 3. Yahan par likh lena. Again in 3 table we will get 3. Phir se aata na 3? 3 ones are 3. Again minus. 0. Here one more number also we have. What is that number? 6. Ye 6 yahan par likh lena. अगर कौन सा भी नंबर यहाँ पर नहीं है तो मैं यहाँ पर स्टॉप कर देना बोले ना, आ गया ना जीरो स्टॉप, बट वी हैव 6 हियर, इकड़ 6 ఉంది కదా మనకి, సో ఈ 6 ని డివైడ్ చేయాలి కాబట్టి 6 ఇక్కడ రాదు. 3 టేబుల్ లో 6 వచ్చిందా? వచ్చింది కదా. ఎన్ని టైమ్స్? 2 టైమ్స్. కింద బలే 3 టేబుల్ లో 2 6 2 టైమ్ 3 2 ద 6 अगेन माइनस 6 माइनस 6 0. अभी यहां पर कौन सा भी नंबर नहीं डिवाइड करने को, आ गया ना जीरो, हो गया प्रॉब्लम. सो यहाँ पर रिमाइंडर क्या आया? 0. क्वेश्चन क्या आया? 112. द आंसर इज 112. द रिमाइंडर इज 0. एम क्लियर चिल्ड्रन? नाउ वी विल डू B1. ओके, 4 डिवाइडेड बाय 424. सो विच टेबल यू आर यूजिंग हियर टू डिवाइड? 4 tables. So, right here, 4 tables. 4 1 the 4, 4 2 the 8, 4 3 the 12, 4 4 the 16, 4 5 the 20, 4 6 the 24, 4 7 the 28, 4 8 the 32, 4 9 is 36, 4 10 is 40. So in 4 table 42 is there? No. Why? Because we are stopping the 4 table with 40 only. 46 rook your table. So these numbers ek hi saath dene ko nahi aata pad. So first we will take 4. In 4 table we will get 4 na? In 4 table we will get 4. How many times we will get 4 table 4? 4 1 is 4. 4 1 is 4. Minus 4 minus 4 0. Next what number we have? 4 हो गया. 4 divide करते हैं. आई पहले देखते हैं. Next ये बंदी 2.
draw this to here. Okay, so 4 table में 2 आता अपन को नहीं आता ना, कहीं को बोलते 2 छोटा है 4 बड़ा है, अपन डिवाइड कर नहीं सकते 4 टेबल में 2, 4 टेबल में 2 डिवाइड चले कमेंट। अब क्या करना, ये 4 भी यहाँ पर लिख लेना, ये 4 भी यहाँ पर लिख लें। सो 4 टेबल में 24 आता, यस 4 5 का 20, 4 6 का 20, 4 डायरेक्ट 24 आ रहा है ना, 4 टेबल में कितने बार आ रहा है, 6 टाइम्स, 4 6 का 24 माइनस 24 माइनस 24 0 एंड द व्हाट इज द क्वेश्चन हियर 16, रिमाइंडर इज 0। अगर ये नंबर अपन को यहाँ पर आया बल्कि अपन अलग अलग लिए, 6 अलग डिवाइड करे 3 अलग डिवाइड, अगर लेकिन यहाँ पर 2 नहीं आता तो इनको 4 बड़ा है 2 छोटा है, अगर इसके बाद ये नंबर भी लिख लिया अपन 4 भी इधर लिख लिया तो ये बड़ा हो जाता, 2 के बाद 4 लिखे तो 24 हो जाता, 24 आता ना 4 के टेबल में, अगर नहीं आए तो भी 24 नहीं है तो उससे छोटा नंबर तो भी रहता वो टेबल में, वो छोटा नंबर ले लेना, लेकिन ये बड़ा हो गया डिवाइड करने का टेबल बड़ा हो गया, डिविजन छोटा हो गया तो वो नहीं आता, ఏది టేబుల్ తెచ్చిందో అది పెద్ద నంబర్ అయింది, మనం ఏ నంబర్ డివైడ్ చేయడం చిన్న నంబర్ అలా వచ్చినప్పుడు మనకి డివిజన్ చేయడానికే రాదు కాబట్టి పక్కన ఇంకో నంబర్ తీసుకో, అగర్ యాపర్ నంబర్ నహీ కోన్సా భీ 2 ఇచ్ లాస్ట్ టూ ఇచ్ రిమైండర్ హో జాతా యాహ్ బీచ్ రోక్ దానా 2 బీచ్ రోక్ దానా। ఓకే స్టూడెంట్ నౌ వి విల్ డు C1। Here
सो थ्री टेबल वन डिवाइड नहीं कर सकते अपन, वी कांट टू डिवाइड थ्री टेबल। थ्री टेबल वन कैसे डिवाइड करते, वन छोटा है थ्री बड़ा है, सो स्टॉप दैट, हो गया वन इज रिमाइंडर है अपन को। सो क्वेश्चन इज टेन, रिमाइंडर इज वन। अगर बाद में कुछ तो भी नंबर है तो वो नंबर ऑफर डाल के डिवाइड कर सकते थे, लेकिन ऑफर कौन सा भी नंबर नहीं है और थ्री टेबल में वन आता भी नहीं, वो छोटा वन छोटा है थ्री बड़ा है, तो कैसे डिवाइड कर सकते, नहीं कर सकते, तो स्टॉप देयर ऑन, दैट इज अ रिमाइंडर। ओके नेक्स्ट वी गो टू ई, डिवाइड करे तो क्या आता, फाइव आता, फाइव थ्री सा फिफ्टीन, देखो फिफ्टीन डिवाइडेड बाय थ्री द आंसर इज फाइव। डिस्ट्रीब्यूट टेन आइसक्रीम्स इक्वल टू बिटवीन टू चिल्ड्रन, डिस्ट्रीब्यूट टेन आइसक्रीम सेकंड वन देख उन्हें लिखे अपन को टेन डिवाइडेड बाय टू इज इक्वल टू फाइव, इक्वल टू फाइव तो आंसर रिमाइंड क्वेश्चन क्या आता अपन को फाइव आता, करके बताऊ मैं आप लोगों को। Don't do, just I'm showing you answer. 15, first one is 15 divided by 3. 15 divided by 3. In 3 table, we will get 15. Na? See, 3 1 the 3. 3 2 the 6. 3 3 the 9. 3 4 the 12. 3 5 the 15.
सी 3 5 15 क्वेश्चन रिमाइंडर इज 0। सो उन लोग क्या ऐसा लिखे अपनों को 15 / 3 इज इक्वल टू 5। 15 / 3 इक्वल टू 5 वो आंसर। सेकेंड वन उन लोग क्या उन लोग स्टेटमेंट दे दिए देखो अपन को क्या दिए 10 / 2 टू टेबल में 10 आता अपन को सी 2 1 2 2 2 4 2 3 6 4 8 5 10 यस इन टू टेबल वी आर गेटिंग 10 हाउ मेनी टाइम्स 5 टाइम्स 2 5 10 सो 10 / 2 इक्वल टू 5 आंसर क्या आया 5। इन लोग भी वहां पर वही लिखो बोल कैसा लिखना ऐसा इसको सी B1 10 / 2 इज इक्वल टू 5। उन्होंने ऐसा दिए ना अपन को स्टेटमेंट इज इक्वल टू 5। आंसर बॉक्स में कैसा लिखना है बाद बॉक्स में 10 / 2 इज इक्वल टू 5। ओके नेक्स्ट सी C1 देखो डिस्ट्रीब्यूट 9 बॉल्स इक्वल अमाउंट 9 चिल्ड्रेन। सो 9 बॉल्स है 9 बच्चे हैं तो क्या लिखना अपन 9 / 9 ओनली 9 / 9 इज इक्वल टू क्या था अपन को इक्वल 9 1 का देखो 9 टेबल में 9 डिवाइड करो बस 9 टेबल में 9 आता ना कितने बार आता 9 1 9 0 कितने बार आया 1। तो 9 बच्चों को 9 बॉल्स कैसा आया एक एक बच्चे को एक एक बॉल आया तो इक्वल टू 1। सो 9 / 9 इज इक्वल टू 1। ओके नेक्स्ट डी डिस्ट्रीब्यूट 24 बॉल्स इक्वल अमाउंट 4 चिल्ड्रेन डिस्ट्रीब्यूट 24 बॉल्स सो 24 डिवाइडेड बाय 4 24 डिवाइडेड बाय 4 इज इक्वल टू सो 4 टेबल में 24 डिवाइड करोगे सो इन 4 टेबल में विल गेट 24 सी 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 टेबल में 24 कितने टाइम्स आया 6 टाइम्स 4 6 20 4 सो 24 / 4 इज इक्वल्स टू 6। 24 / 4 इज इक्वल टू 6। ओके लास्ट टी E1 डिस्ट्रीब्यूट 27 कॉइन इक्वल अमाउंट 3 फोर्स 27 डिवाइडेड बाय 3 इज इक्वल टू 6। 3 टेबल में 27 आता अपन को यू कैन राइट हियर 3 टेबल ऑल्सो 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 In 3 table, 27 how many times are getting? 9 times. 3 9 27 ओके 27 / 3 इज इक्वल टू 9
27 divided by 3 is equal to 9. Okay, by this we finish this chapter in the term book. Next we have the fraction, chapter 10. This I will start in the next class. Still, then I will give some problem. So the problem that the notebook may copy kar leke, tum log is karo. Okay, children. Divided by 24, first one. Second one, 3 divided by 36, third one, 4 divided by 48, fourth one, 4 divided by 424, fifth one, 5 divided by 255, sixth one, 6 divided by 366. Do these 6 problems, copy in the notebook and do these 6 problems in your notebook. I am going to start next in the next chapter, next class. Fraction, chapter 10, fraction. Okay, thank you.